दोस्तों भारत की 3 सबसे खतरनाक ऑफरोडिंग वाली कार। नंबर 3 पे आती है फोर्स गोरखा। दोस्तों इसकी कीमत की बात की जाए तो इसकी कीमत है 15 लाख से ऊपर और इसमें आपको 2596 सीसी का इंजन मिल जाएगा। नंबर 2 पे आती है महिंद्रा की थार। दोस्तों मैं इस गाड़ी के बारे में क्या ही बताऊं, इसको तो मेरी गली का चिंटू भी जानता है। दोस्तों इसकी प्राइस की बात की जाए तो इसकी प्राइस है 10 लाख रुपए से लेकर 16 लाख रुपए तक। दोस्तों इसका इंजन आपको मिल जाएगा 1497 से लेकर 2184 तक। नंबर 1 पे आती है टोयोटा की फॉर्च्यूनर। इसको कौन नहीं जानता। दोस्तों इसकी प्राइस की बात की जाए तो इसकी प्राइस है 32 लाख रुपए से लेकर 55 लाख रुपए तक। दोस्तों इसका इंजन आपको मिल जाएगा 2694 से लेकर 2755 तक।